नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक डॉगी का रेस्क्यू करने जा रहा हूं। जो रेस्क्यू करने के लिए ये डॉगी फंसा हुआ है इस जगह, तो मैं इसका रेस्क्यू कर रहा हूं। कम कम बेबी, कम कम कम, दैट्स प्लीज़ प्लीज़ कम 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 ऑन प्लीज़ कम कम बेबी, दैट्स लो, सीढ़ी से आओ, कम ऑन